मांस मछली अंडा दबा के खाते हो और सावन आते ही शुद्ध शाकाहारी बन जाते हो। जब ईश्वर सब कुछ जानता है तो बेवकूफ किसे बनाते हो? आदमी कितना ही बड़ा क्यों ना हो, ससुराल में वो बीवी के नाम से ही जाना जाता है। ये हमारी गुड्डी का पति है। बंदूक से निकली गोली भी शायद रुक सकती है, लेकिन जेब में 500 रुपए लेकर ठेके की तरफ निकले हुए शराबी को दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। शादी का कार्ड आया था, लिखा था आप भी आए और साथ में भाभी को भी लाए। अब बताओ कुंवारे लड़के किसकी बीबी उठा लाए? क्या आपको पता है कि पानी बरसने के बाद बिजली क्यों चमकती है? क्योंकि पानी बरसने के बाद भगवान टॉर्च मार के देखते हैं कि कहीं कोई जगह सूखी तो नहीं रह गई। हर घर में एक बंदा ऐसा जरूर होता है जो 24 घंटे अपने कमरे में रहता है और जब बाहर निकलता है तो घर वालों से लड़ाई करता है, खाना खाता है और वापस अपने कमरे में घुस जाता है। अगर आप ऐसे किसी बंदे को जानते हो तो उसे ये वीडियो जरूर शेयर करना।